मुझे खांसी आ रही है। तुम्हें पता होगा अभी सर्दी है, सर्दी में खांसी हो जाती है और खांसी होना कोई बुरी बात नहीं है। खांसी होती है क्योंकि हम ऐसे काम करते हैं जिससे हमें खांसी होना स्वाभाविक बन जाता है। इसलिए हमें खांसी से बचने के लिए कुछ ऐसे तरीके करने चाहिए, जैसे हमें ठंडे पानी को अवॉइड करना चाहिए और सुबह उठ के गर्म पानी के गरारे करने चाहिए। और अगर खांसी हो भी जाती है तो हमें कुछ नहीं, हमें दवाई लेने में बिल्कुल भी देरी नहीं करनी चाहिए। अक्सर ऐसा हो थोड़ी खांसी होती है और हम सोचते हैं कि छोड़ो, अभी तो थोड़ी सी खांसी हो रही है, गर्म पानी पीकर हम काम चला लेंगे। और जब खांसी बढ़ जाती है तब फिर हमें दिक्कत हो जाती है और फिर हम कभी अदरक, कभी गर्म पानी के गरारे, कभी क्या, कभी शहद लगाएंगे। फिर हम बोलते यार इससे तो खांसी ठीक नहीं हो रही है, क्योंकि हम इनका प्रयोग समय करते हैं तब ये चीजें बहुत आगे पहुंच जाती हैं। इसलिए हम यही कहना चाहते हैं कि अपना बचाव रखें, समय से दवाई लें और अपने आप को ठीक करें। मुझे भी खांसी है, सॉरी।